गाइस आप देख सकते हैं कि ये खुद को स्टेबल कर रहा है और अभी ये बहुत ज़्यादा स्टेबल है, ये देखो। यही इसकी खास बात है और इसीलिए ये महंगा है। और कमाल की बात ये है कि आप इसे उल्टा भी उड़ा सकते हो। गाइस आप देख सकते हैं यही इस हेलीकॉप्टर की खासियत है कि ये भी उल्टा उड़ रहा है। चलो इसको फिर से सीधा करते हैं। ये बहुत प्यारा है, मतलब